वाओ, ये देखो जेसीबी। और आगे देखते हैं क्या। अरे ये देखो, ये ट्रक को तो सारे जानवरों ने ये देखो पकड़ लिया हुआ है। ये देखो, ये एलिफेंट है, ये टाइगर है, ये देखो ये गेंडा है। ये तो ट्रक को जाने नहीं दे रहे हैं। और ये देखो पिंजड़े में एक शेर बैठा हुआ है। ये तो गाड़ी को जाने नहीं दे रहे हैं। कैसे गाड़ी जाएगी। चलो तुम बस आगे चलो। पिपी पिपी, ये तो जा ही नहीं रहा है, इन लोगों ने रोक लिया है। आगे चलो पिपी पिपी, जाओ जाओ आगे जाओ। ये देखो दोस्तों, ये देखो इन सभी को तो मारना पड़ेगा। ये देखो रास्ता रोक दिए हैं। चलो इन सभी को मैं मारता हूँ। चलो हटो हाथी, हटो यहाँ से। हटो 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 हाथी यहाँ से। ये देखो, ओ अब इसको मारता हूँ, ये गेंडे को। गेंडा हटो यहाँ से, हटो हटो यहाँ से, हटो यहाँ से। और ये देखो टाइगर को मारता हूँ। टाइगर हटो, हटो सभी तुम लोग यहाँ से। अब ये देखो, ये रही अपनी ट्रक। ये देखो, चलो पीछे चलो, पीछे चलो पिपी। अब चलो आगे। इन सभी को मैं यहीं पे गाड़ देता हूँ। ये देखो मिट्टी में डाल देता हूँ। चलो तुम सभी यहीं पे चली जाओ। सभी को मैं यहीं पे मिट्टी में रख देता हूँ। ये देखो, ये देखो गाइस, ये देखो, वाह, ये देखो नाइस। ये देखो, ये एलिफेंट था। अपने सभी गाड़ियों को इन लोगों ने रोक दिया हुआ था। अब चलो अपनी गाड़ी लेके चलते हैं। चलो टिक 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 पी पी, चलो पी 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 पी। अरे ये क्या, ये देखो, ये यहाँ पे तो देखो, वाह, ये तो लॉयन है, ये भी लॉयन है। ये देखो इन लोगों ने ट्रैक्टर को रोक दिया है। ट्रैक्टर कैसे आगे जाएगी। चलो ट्रैक्टर आगे चलो। पी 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 पी, ये देखो इसको भी नहीं जाने दे रहे हैं। पी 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 पी, चलो फिर मारता हूँ इन सभी को। ये देखो, चलो भागो गेंडा यहाँ से। गेंडा भागो, भागो गेंडा यहाँ से। ठीक, इसको भी मारता हूँ। ये देखो, ये तो लायन है। चलो भागो यहाँ से लायन। ठीक, चलो भागो यहाँ से, भागो लायन यहाँ से। और ये देखो, ये भी एक लायन है, बहुत ही बड़ा लायन है। ठीक, भागो यहाँ से। वाह, ये देखो इन सभी ने ट्रैक्टर को रोक लिया था। ट्रैक्टर चलो पहले तुम यहाँ से। पिपी पिपी पिपी, चलो यहाँ से। अरे ये क्या, ये क्या, आगे तो बहुत सारे व्हीकल्स हैं, कैसे जाएगी। चलो, ये तो एक छोटी कार है। छोटी कार तुम पीछे आ जाओ, पीछे आ जाओ पिपी। चलो पीछे, पीछे चलो तुम, पीछे चलो। वाह नाइस। अब चलो ट्रैक्टर आगे चलो। ट्रैक्टर तुम चलो, साइड से निकल जाओ यहाँ से। हाँ लेकिन रुको, सारे जानवरों को तुम यहीं पे रख लो। ये क्या कर रहे हैं, आवारा हो गए हैं। इन सभी को रखो तुम यहाँ पे, रखो ट्रैक्टर। वाह नाइस। और चलो लाइन कहाँ गया, ये रहा लाइन। तुम भी चलो लाइन यहाँ से। तुम गाड़ियों को जाने नहीं दे रहा है। तुम लोग एकदम बाहर आ गया है जंगल से। तुम लोग को मैं अब लेके चलता हूँ पिंजड़े में। और कहाँ गया, एक और लाइन है यहाँ पे। ये देखो, पहले इसको लेके चलते हैं हम, उसके बाद जाएगा। चलो ट्रैक्टर पिपी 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 पिपी। वाह, ये देखो रास्ते में एक और हाथी मिल गई है यहाँ पे। ये देखो बहुत सारे हाथी हैं। चलो ट्रैक्टर चलो पिपी पिपी। ये देखो एक हेलीकॉप्टर मिला है, पहले इसको जाने देता हूँ। पिपी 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 पिपी, चली जाओ। और ये देखो, ये तो एक हेलीकॉप्टर है। वाह, चलो हेलीकॉप्टर एक बार चल के दिखाना। टिक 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 टिक। वाह, कितना बढ़िया हेलीकॉप्टर चलता है। ये देखो, वाह नाइस। ये देखो कितना सुंदर हेलीकॉप्टर है। चलो हेलीकॉप्टर, मैं आगे देखता हूँ और सारे व्हीकल्स को। अरे ये देखो, अभी तो अपने यहीं पे लायन फंसा हुआ है पिंजड़े में। चलो इसको भी लेके चलते हैं। पिपी पिपी पिपी, ये देखो, चलो चलो लायन, अब तो रास्ता खाली हो गया है, तुम आराम से जा सकता है। चलो, अब तुमको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। सारे जंगली जानवर भाग गए हैं। ट्रक तुम चले जाओ आराम से। अरे ये क्या, हेलीकॉप्टर तो अभी नहीं यहाँ से गया है। हेलीकॉप्टर चलो यहाँ से तुम। चलो इन सभी को जाने दो, जाने दो इन सभी को। चलो टिक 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 टिक। चलो तुम यहाँ पे लैंडिंग करो। अब मैं लेके चलता हूँ इसको, व्हीकल्स को। ये जो ट्रक है, ये देखो एक पिंजड़े में शेर को लेके जा रहा है। चलो तुम यहाँ से। चलो पिपी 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 पिपी, चलो तुम चलो। वाह, अरे ये क्या, ये तो डोरेमन है। डोरेमन तुम एक बार अपना तबला बजाना। चलो तबला बजाओ डोरेमन, एक बार तबला बजा दो डोरेमन। वाह नाइस, कितना तुम अच्छा तबला बजाता है। ये डोरेमन तबला बजा रहा है। ये देखो, ये इतना छोटा भीम तबला बजा रहा है। वाह, कितने ब्यूटीफुल तुम लोग तबला बजाता है। चलो
ये देखो ये रही हेलीकॉप्टर। अभी और सारे इधर व्हीकल्स हैं। ये देखो ये तो जेसीबी है, नाइस। और इधर देखता हूँ क्या है गाइस, ये देखो, अरे ये देखो ये तो एक गेंडा है, ये देखो ये एक गेंडा है, ये देखो। चलो गेंडा तुमको साइड में रखता हूँ। और इधर देखता हूँ क्या है, अरे ये देखो ये तो एक टाइगर है, वाह। ये देखो ये सभी जो है व्हीकल्स का जितनी भी गाड़ियाँ आती हैं ये रास्ता रोकते हैं, ये देखो। चलो टाइगर अब मैं तुमको भी यहाँ से हटाता हूँ, चलो यहाँ से जाओ। और इधर देखता हूँ क्या है, ये देखो, अरे ये तो एलिफेंट है, इसी को हम लोगों ने मिट्टी में रखा हुआ था, ये देखो, नाइस। चलो चलो एलिफेंट यहाँ से चलो, तुम एलिफेंट जाओ यहाँ से। और ये देखो अपनी ग्रीन कलर की बस है, चलो बस चलो यहाँ से तुम निकलो, नहीं तो तुमको सारे जानवर रोक लेंगे। चलो यहाँ से चली जाओ, जाओ यहाँ से, चलो निकलो निकलो यहाँ से, पिपी पिपी पिपी, चलो यहाँ से निकलो, निकल जाओ जाओ, गुड, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। और क्या इधर, ये देखो एक रेड कलर की बस। ओ बस तुम यहाँ पे क्या कर रहा था, चलो तुम यहाँ से निकलो, जानवर सभी तुमको रोक लेंगे, पिपी। चलो यहाँ से, चलो चली जाओ यहाँ से, गुड, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और इधर देखता हूँ क्या, अरे ये देखो, नाइस, ये देखो कितनी अच्छी अपनी ट्रेन है। अरे ट्रेन को भी देखो शेर ने रास्ता रोक दिया है। शेर तुम हट जाओ, आगे से हट जाओ, शेर हट जाओ नहीं तो तुमको काट देगा ये। चलो हटो हटो यहाँ से, चलो हटो, भगो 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 यहाँ से, भगो यहाँ से, भगो यहाँ से, चलो भागो यहाँ से। हाँ अब चलो चलो पिपी, चलो ट्रेन अपनी ग्रीन कलर की ट्रेन है, नाइस। चलो चलो अपनी ट्रेन, ये देखो पिपी पिपी पिपी, ये देखो अपनी ट्रेन जा रही है, वाह नाइस। चलो ट्रेन पिपी पिपी। अरे आगे तो बहुत सारे व्हीकल्स हैं, तुम लोग अभी बस यहाँ से नहीं गया, चलो तुमको हटाता हूँ पहले यहाँ से। चलो तुम लोग सभी लोग, तुम दोनों बस यहाँ से हटो। तुम लोग अभी यहाँ पे क्या कर रहा है, पीछे से ट्रेन आ रही है, तुम लोग चलो यहाँ से निकलो, ट्रेन आ रही है, तुम लोग अभी गया नहीं, चलो यहाँ से। और तुम भी ग्रीन कलर की बस, तुम भी अभी तक नहीं गई हो, चलो यहाँ से, चलो तुम लोग भागो, चलो यहाँ से। अब अपनी ट्रेन जाएगी, चलो ट्रेन, चलो बहुत बढ़िया, नाइस। चलो ट्रेन अपनी चली गई। और इधर ये देखो अभी सारे अपने जानवर यहाँ पे पड़े हुए हैं। चलो टाइगर तुम चलो, मैं तुमको अभी ट्रैक्टर लेके आता हूँ, तुमको लेके जाएंगे। ये है गेंडा, चलो तुम भी यहाँ पे खड़े हो जाओ। और ये देखो लायन, जंगल का राजा, ये देखो, वाह नाइस। चलो तुम लोग रोड पे आ गया है, ये देखो सारे रोड पे आ गए हैं। और एलिफेंट को भी मैं अपने बुलाता हूँ, ये रहा एलिफेंट, चलो एलिफेंट यहीं पे खड़ी रहो। अब सभी को मैं जो है ट्रैक्टर पर लेके चलता हूँ। ट्रैक्टर तुम कहाँ गया, ट्रैक्टर को मैं बुलाता हूँ। चलो अपना ट्रैक्टर डाली आ चुका है, चलो हाथी चलो यहाँ से। तुम लोग रोड पे नहीं घूमो, यहाँ पे गाड़ियाँ आती जाती हैं, तुम लोग लग जाएगा चोट। चलो यहाँ से, चलो हाथी तुम चलो, चलो हाथी को लेके चलो, वाह नाइस। चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, अच्छे से लेके जाओ, गो, चलो जाओ अच्छे से लेके जाना, चलो बहुत सही। चल चुका है लाइन, चलो बैठो इसमें, चले जाओ अच्छे से जाओ, चलो तुम लोग बाहर मत जाना, चलो गो, बहुत सही। चलो चलो टाली जाओ, छोड़ के आओ इन सभी को, जाओ, बहुत सही, छोड़ दो तो जाओ, तुम दोनों जाओ, गुड बाय, रोड पे हम नहीं मिलना, चलो बाय बाय, गुड बाय, बहुत सही।